नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि जो हमारे पीसी के अंदर स्ट्रेंज वॉइस वॉइस होती है, साउंड बजता रहता है, उसको कैसे बंद करें। तो इसके लिए सबसे पहले अपन को साउंड सेटिंग्स ओपन करनी पड़ेगी। साउंड सेटिंग ओपन करने के बाद में साउंड टैब के अंदर अपन को विंडो डिफ़ॉल्ट को सिलेक्ट करना है इसके अंदर और इसको ओके कर देना, जिससे कि आपके साउंड की स्ट्रेंज साउंड की प्रॉब्लम बंद हो जाएगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।